أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين أحمد ربي الله خير مالك مصلينا على النبي المصطفى وآله مستكملين الشرفاء وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سب سے پہلے آپ سب حضرات کو رمضان کی جو بابرکت اور جو باسعادت ہمارے جو روزے ہیں ان سب کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان روزوں کو ہمارے قیام کو ہماری تراویوں کو ہمارے افطار کو ہماری سحریوں کو ہماری تمام عبادات کو ان شارٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے بعد اس کے اندر اخلاص عطا فرمائے اور ساتھ ساتھ اس کو قبول بھی فرما لے تو انشاءاللہ آج ہم نے فرسٹ جو ہمارا روزہ ہے پاکستان کے اندر تو اس میں ہم نے سورہ یوسف کو سٹارٹ کیا ہے اور انشاءاللہ اٹ از اے ویری بیوٹیفل سورہ اور شاید آپ لوگوں نے پہلے بھی پڑھی ہو سنی ہو اور ہم قرآن کی تو خوبصورتی یہ ہوتی ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جتنا پڑھا جائے اور ایک روایت کے اندر بھی آتا ہے کہ یہ ایک ایسا کلام ہے ایک اتنا پیارا کلام ہے یہ اللہ کا کہ اس کو پڑھنے والے کبھی بور نہیں ہوں گے اس کو سمجھنے والے کبھی سے بور نہیں ہوں گے ان شارٹ اس کے اندر اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو نئے نئے نکات نئے نئے موتی آپ کو جو ہے نا چن کے دے گا بس یہ کہ انسان خلوص کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے اور صحیح راستے کے ساتھ اس کے اس ٹریک کے اوپر آئے اور اس قرآن کو سمجھے پڑھے تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ دنیا کے اندر بہت ساری ایڈکشنز ہیں تھوڑا سا اس کو نگیٹو کونوٹیشن کہہ سکتے ہیں لیکن اپنے اندر انٹ سیلف قرآن سے بڑا کوئی نشہ نہیں ہے قرآن بہت مطلب ایک ایسا ذوق ہے یہ جس کو یہ لگ جائے اس کو دنیا کے اندر کوئی دوسرا ذوق اچھا لگتا نہیں ہے اس کا صبح شام اور اس کی راتیں اس کے دن اسی کے ساتھ جو ہے نا غور و فکر کرتے ہوئے گزرتے ہیں اچھا جی تو انشاءاللہ آج ہم سورہ یوسف کو اسٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الف لام را حروف مقطعات یہ واضح کتاب کی آیات ہیں اور حروف مقطعات سے اللہ تعالیٰ نے اس کو سٹارٹ کیا الف لام را قرآن کی مختلف صورتیں ہیں جو حروف مقطعات سے اس کی سٹارٹنگ ہوتی ہے جیسے کہ الف لام میم ہو گیا نون ہو گیا کاف ہا یا عین صاد یاسین ہا میم اسی طریقے سے یہ سورہ یوسف بھی انہی میں سے ہے اور قرآن کو اگر ہم اس کا عربک فارمیٹ دیکھیں تو باقی جتنے بھی اس کے لیٹرز ہیں اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ وصلی ہیں وصلی مینس کہ جب بھی الف لام را یا اس طرح کی کوئی اور فارمیشنز ڈیولپ ہوتی ہیں تو ہم اس کو ملا کے اور جوڑ کے پڑھتے ہیں وصل کہتے ہیں جوڑ کے کنیکٹ کرنے کو لیکن یہ جو حروف ہوتے ہیں الف لام را یہ ان کو ہم کہتے ہیں حروف المقطعات الحروف المقطعات مطلب قطع سے بروکن اس کو توڑ توڑ کے پڑھا جاتا ہے یہی الف لام را الرحمن الرحیم میں بھی ہوتا ہے لیکن وہاں پہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں لیکن یہاں پہ کیا ان کے حروف مقطعات ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسے ہی نازل کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایسے ہی سکھایا
और दुनिया में आज तक ऐसे ही पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो इसी वजह से हम इनको अलग करके पढ़ते हैं, अलिफ लाम रॉ अलग अलग करके, इसको हम मिला के नहीं पढ़ेंगे। बाकी जो कुरान है वो सारा वसली है, उसको हम मिला के पढ़ते हैं। अच्छा, इसकी क्या हिकमतें हैं अलिफ लाम रॉ या हरूफ मुकत्तआत की? मैंने अपने बड़े बहुत सारे मशाइख से, अपने असातिज़ा से कुरान की तफसीर, कुरान के इल्म को हासिल किया, और बहुत सारी तफासीर का मुताला होता रहता है, पढ़ता रहता है एक इंसान। लेकिन बड़ी एक अजीब सी बात है, जब भी हमने हरूफ मुकत्तआत पढ़े, मेरे शेख थे अब्दुलरहमान ज़िया साहब, तो वो मुख्तलिफ सहाबा के अकवाल और हर उसके अंदर ना ताबीन के अकवाल बताते थे। अलिफ लाम रॉ के बारे में भी आता है, अनल्लाहु वरा अलिफ लाम मीम, कि मैं अल्लाह हूँ, और इसी तरीके अनल्लाहु अस्मा हूँ, इस तरह के भी आते हैं, या फिर कुछ कहते हैं कि ये अल्लाह के नाम है, तो मुख्तलिफ इसके बारे में अकवाल है, तो हम वो पढ़ा करते हैं। लेकिन सबसे जो प्यारी चीज़ मुझे एक मज़दूर ने सिखाई, आपको भी शायद बड़ा ताजुब होगा सुन के, कि एक मज़दूर ने मुझे वाक़ेतन बात सुनाई। मैं एक दफ़ा बैठा हुआ था, तो उसने मुझे बताया कि ये जो आपने कभी कुरान की इब्तदा देखी है सूरह फातिहा के बाद, अल्लाह ताला ने हरूफ मुकत्तआत से की है। मैंने कहा जी बिल्कुल। अब जाहिर सी बात है, उसका वो इल्मी मेयार नहीं था, मैं उस तरीके से कोई इल्मी गुफ्तगु नहीं कर सकता था कि जी ये करना है, उसमें ये फिर ना मसाइल हैं, और इबन अब्बास में ये कहते हैं, इमाम मुजाहिद ये कहते हैं, और फलां जो है ना ये कहते हैं, और ये अकवाल हैं। तो मैं उनको सुनता रहा, मैंने कहा अच्छा, कुछ ना कुछ अच्छा एक नुक्ता दे रहे होंगे यकीनन। तो वो कहते हैं, कभी आपने सोचा अल्लाह ताला ने हरूफ मुकत्तआत से अपने कलाम की इब्तदा क्यों की? सूरह अल-फातिहा तो दिबाचा प्रीफेस है ना, तो अलिफ लाम मीम क्यों? कोई और जालिकल किताबों से भी हो सकता था, अल्लादीना से भी कुरान स्टार्ट हो सकता था, सूरह मुहम्मद स्टार्ट होती है अल्लादीना कफरू व सद्दू अन सबीलिल्लाह से, या अय्युल्लादीना से भी हो सकता था, सिर्फ अलिफ लाम मीम क्यों? तो मैं भी ताजुब में पड़ गया, सोच में कि वाकईतन, मैंने कहा अच्छा आप बताएं। तो वो कहते हैं कि अलिफ लाम मीम एक ऐसा लफ्ज़ है कि लोग जब इसको, इसकी तफसीर कर भी लेंगे, लोग इसको समझा भी देंगे ना, एंड में एक लफ्ज़ ज़रूर बोलेंगे, अल्लाहु आलम बिमुरादी, कि अल्लाह ताला ही जानते हैं कि इसकी सही मुराद क्या है, इसका सही यूजेज क्या है, और ये सही मतलब इसका सही पर्पस क्या है। अल्लाह ही मफहूम के अतबार से अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जान सकता ये क्या है, और उसके ओपिनियंस के बारे में जो अखबार मिलते हैं सबसे बेस्ट। एक और ये भी मिलता है कि ये अरब को चैलेंज था, क्योंकि वो अरबी बोला करते थे और बड़े अपने आप को शायर समझा कर कंसिडर करते थे, तो उनके लिए भी एक चैलेंज था। तो उसने कहा कि ये अलिफ लाम मीम है ना, ये इंसान के इल्म को ज़ीरो करने के लिए काफ़ी है, तो और हम भी इससे अगर ये इबरत हासिल करें तो कोई बेजा नहीं होगा, कोई लव नहीं होगा, फजूल नहीं होगा, कि अल्लाह अपने कलाम की इब्तदा में कह रहा है कि तुम अपना जो इल्म है ना, जो तुम अपने आप को 30 मार खान समझते हो, अपनी साइंस, अपनी टेक्नोलॉजी, अपनी किताबें, अपना लिटरेचर, अपने अदब के साथ, और जिसको तुम कहते हो कि बड़े सालों के साथ तुम जो है ना इंसान की जो सिविलाइजेशन है वो यहाँ तक पहुँची है, अलिफ लाम मीम से पहले छोड़ के आना उस इल्म को तुम अपने, इसके बाद अल्लाह का इल्म होता है बस। और उस मजदूर ने बड़ी मुझे प्यारी बात बताई, कहते हैं आप दुनिया के इंसुकुम व जिन्नुकुम, सारे इंसान, या माशरल जिन इंसान हों, जिन्नात हों, या फिर बड़े बड़े फुकहा हों, मुफस्सिर हों, मुहद्दिस हों, और मुअर्रिख हों, साइंटिस्ट हों, कह रहे हैं वो पूरी अपनी कोशिशें लगा लें, वो अल्लाह के इस लफ्ज़ को सॉल्व नहीं कर सकते, इस हकीकत को वो सॉल्व नहीं कर सकते कि ये एक्चुअल में क्या है। तो यहाँ पे इंसान के जो इल्म है ना, इंसान का, उसकी हैसियत पर चल जाती है कि अल्लाह के मुकाबले में वो क्या चीज़ है। और कुरान को, मेरे एक शेख थे बड़ा प्यारा एक बात कहा करते थे, कि कुरान जो है ना एक ऐसा इल्म है जो पूरी इंसानियत की सोच, इंसानियत का इल्म और इंसानियत की फिक्र जहाँ पे ख़त्म होती है, मतलब जहाँ उसका पीक होता है, जो पिनिकल होता है, वहाँ पे जो है ना ख़त्म होने के बाद कुरान का इल्म शुरू होता है। इन शॉर्ट, कुरान जो है, अल्लाह का कलाम जो है, वो आपको ज़मीन के नीचे की और आसमान के ऊपर की बातें बताता है। चलें जी, इस तरह समझ लें इस बात को, ज़मीन से नीचे की और आसमान से ऊपर की बातें बताता है। इसकी मिसाल क्या है, एक इंसान की डेथ हो जाती है, उसकी फौतगी हो जाती है, कब्र में दफना दिया जाए, और माशाल्लाह आजकल तो बड़े आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सेंसर्स और मशीन लैंग्वेज और क्लाउड
क्लाउडिंग इनका कॉन्सेप्ट है ना, आप सारे अपनी टेक्नोलॉजी लगा दें कब्र के अंदर सिर्फ ये जानने के लिए कि इंसान की मौत के बाद क्या होता है। तो इंसान अपने उस पूरे आर्सनल्स के बाद भी लिटरली मोहताज है, वो नहीं बता सकता कि इस कब्र के अंदर क्या होता है। अब बड़े उसके अंदर मेगा पिक्सल्स कैमरे लगा दें, बड़े हाई डिटेक्टिव सेंसर्स मोशंस लगा दें, वो फरिश्ते क्या होते हैं, मुनकर नकीर क्या होते हैं, ये नहीं होता। जब भी हम कहते हैं ये जो आसमान है ना, ये ज़मीन के नीचे की और आसमान, ये जो कुरान है ये ज़मीन के नीचे की और आसमान के ऊपर की बातें बताता है, और ये वहाँ से इसका इल्म शुरू होता है जहाँ पर इंसान की मेराज और पिनिकल का इख्तिताम होता है, जहाँ पर इंसानियत के इल्म का इख्तिताम होता है, वहाँ से अल्लाह का इल्म शुरू होता है। और इस हरूफ मुकत्तआत के अंदर ही हमारे लिए यही मैसेज है कि अल्लाह ने ये रखे हैं, अख़वाल भी मिलते हैं, लेकिन सही मुराद क्या है, इंसान का इल्म जो है ना, जब उसको वो इल्म इंसान का किबर बन रहा हो या इंसान को अपने आप को बड़ा 30 मार खान समझ रहा हो कि नहीं अब मुझे बहुत कुछ समझ में आने लगा है, तो वहाँ पे इंसान सिर्फ कुरान की बड़ी बड़ी आयतें नहीं है, ये हरूफ मुकत्तआत पढ़ ले, अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, हामीम, तो इंसान को न्यूट्रलाइज करने के लिए, उसके किबर को ख़त्म करने के लिए काफ़ी है ये बात। आगे चलते हैं, अल्लाह कहते हैं तिल का आयातुल किताबिल मुबीन, ये जो आयात है ना ये किताब मुबीन की आयात है। और जो वर्ड है ना मुबीन, सबसे पहली बात ये कि कुरान की मुख्तलिफ सूरतें हैं उसके स्टार्टिंग के अंदर ये इस तरह का एक फॉर्मेशन अल्लाह ताला लेके आते हैं, आयातुल किताबिल हकीम या आयातुल किताबिल मुबीन। इसके पीछे विजडम और हिकमत क्या होती है कि जब अल्लाह ताला किताब हकीम बोले ना कि ये हिकमत वाली किताब की आयत है, तो अगर आप उस सूरत को थोड़ा सा इन डेप्थ पढ़ के देखेंगे, तो उसका इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे आप, तो आपको पता चलेगा अल्लाह ताला ने वहाँ पे लॉजिकल रीजनिंग की होती है, अल्लाह ताला ने वहाँ पे अकली दलाइल ज़्यादा दिए हुए होते हैं, जैसा कि सूरह यूनुस है। और इसी तरीके से दूसरी फॉर्मेशन अल्लाह ताला ने कुरान में क्या रखी है, किताबुल मुबीन करके अल्लाह ताला एड्रेस करते हैं इंसानियत को, जैसा कि सूरह यूसुफ में भी है, सूरह शुरा के अंदर भी है, तौसीम मीम तिलका आयतुल किताबिल मुबीन। इसी तरीके से सूरह कसस की स्टार्टिंग भी इसी तरह होती है, तौसीम मीम तिलका आयतुल किताबिल मुबीन। तो इनको भी अगर आप इन थोड़ी गहराई के साथ पढ़ के देखें, थोड़ा सा इनडेप्थ एनालिसिस करें, तो आपको पता चलेगा जब किताब मुबीन अल्लाह ताला बोलते हैं तो वहाँ क्या बात होती है, वहाँ पे नकली दलाइल की बात होती है, मतलब कि अब स्टोरीज के थ्रू आपको अल्लाह ताला बातें समझाएंगे, हिकमत देंगे और विजडम आप हासिल कर सकेंगे। फिर मैं रिपीट कर देता हूँ, थोड़ी गहरी बात है कि जब सूरतों की स्टार्टिंग में पहली दूसरी आयत में लफ्ज़ अल किताबुल हकीम आए, तो दैट मींस कि उस सूरत में लॉजिकल रीजनिंग, अकली दलाइल जो है ना अल्लाह ताला ने रखे हैं। और जब अल्लाह ताला सूरतों की इनिशियल जो फर्स्ट सेकंड वर्सेस होती हैं उसके अंदर जब अल्लाह ताला किताबुल मुबीन वर्ड यूज़ करें, किताब की सिफत मुबीन आए, तो दैट मींस कि अल्लाह ताला ने उसके अंदर कोई ना कोई स्टोरी रखी होती है। और सूरह शुरा पढ़ के देखें हम, तो वहाँ पर भी जो है ना कज़बत कौम नूहिन, अल्लाह ताला ने वहाँ पर अम्बियाओं का ही तस्करा किया बड़े डिफरेंट एक पोइटिक फॉर्म के अंदर। इसी तरीके से आप सूरह कसस पढ़ के देखें तो आपको मूसा अलैहिस्सलाम का बड़ा प्यारा आपको किस्सा मिलेगा, नतलू अलैका मिन नबा मूसा और फिरौन का किस्सा मिलेगा आपको, जो कि उस पैटर्न उस फॉर्मेट के अंदर कुरान में कहीं और नहीं है, ठीक है जी। और इस सूरह यूसुफ को भी आप देखें, इंशाल्लाह आगे आएंगे, इसमें भी अल्लाह ताला ने सूरह यूसुफ में यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो पूरी जो लाइफ है बड़ी तरीके के साथ अल्लाह ताला ने बयान की है। और अभी मैं रिसेंटली तफसीर में पढ़ रहा था, एक इमाम कहते हैं कि ये एक ऐसी सूरत है जो भी महजून गमजदा इंसान इस सूरत को पढ़ेगा इल्ला इस्तराह लहू, उसको सिर्फ और सिर्फ राहत और फरहत और सुकून के कुछ और नहीं मिलेगा। और मेरा ये हमेशा से एक प्रैक्टिस रही है, जब भी इंसान जो है ना अपने इर्द गिर्द के लोगों से, इस कायनात से, अपनी गलतियों से, अपनी कोताहियों से थक हार के बैठ जाता है ना, और जब मैं बैठ जाता हूँ तो मैं लिटरली सूरह यूसुफ पढ़ता हूँ, और सिवाय इस सूरत में मतलब रो के दिल को ठंड मिलने के कुछ और नहीं है, इल्ला इस्तराह लहू, उसको राहत मिल जाती है, पंजाबी में कहते हैं ठंड पै जाती है सीने को। तो जब भी मैंने ये सूरत रखी है, और आजकल का दौर भी ऐसा है, सब लॉकडाउन के अंदर बंद हैं और बड़ी लिमिटेड हमारी जो है ना वो एक्टिविटी हो गई है, तो ये इसकी कुछ जो है ना हिकमतें थी। इसी तरीके से जब हम वर्ड मुबीन को देखते हैं, तो मुबीन जो है अल्लाह ताला कहते हैं किताबुल मुबीन, ये वाज़ह किताब की
आयात हैं। तो मुबीन का मतलब ये होता है कि एक ऐसी सिफत है, एक ऐसा एट्रीब्यूट, एक ऐसी क्वालिटी जिसके अंदर कोई अबान युबीन, मतलब जिसके अंदर जो है ना कोई आपको इवज ना मिले। ये इवज की तफसीर भी बन सकती है एक तरीके से, अल्लाह ने ना गैर इवज, अल्लाह ताला ने इस कुरान के अंदर कुरान को इतना पुख्ता और मुहकम बनाया है कि इसके अंदर कोई टेढ़पन नहीं है। तो मतलब क्या है कि जब एक चीज़ में टेढ़पन या लूप होल्स या फिर कॉन्क्रीटनेस होती है तो डैट मीन्स कि वो बहुत वाज़े होती है चीज़। अल्लाह के रसूल सल्लम कहते थे ना कि ये कुरान की सिफात में से एक सिफत यह है, लैलुहा कनहारिया, इसकी रातें जो कि दुनिया में रात इतनी अंधेरी होती है कि इंसान को कुछ और दिखता नहीं है, लेकिन इस कुरान की रातें इतनी रोशन है कनहारिया जैसा कि इसका दिन। मतलब इसको आप पढ़ते जाएंगे और अल्लाह ताला ने इतना इख्तसार और इतनी भरपूर तरीके से अल्लाह ताला ने इसको हमारे हाथों में दिया है कि हम लिटरली, मैं बता रहा हूँ आपको, मतलब पढ़ते जाएं और आपके दिलों को सुकून। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है, आप एक बुक पढ़े ना उसको आप दोबारा कभी नहीं खोलेंगे, लेकिन उस कुरान की बात, मैं मतलब सूरह यूसुफ मुझे ये नहीं याद पड़ रहा, मैं 15वीं दफ़ा पढ़ा रहा हूँ और मैं आज भी उतना ही एक्साइटेड हूँ अल्लाह के इज़्ज़त से, और मुझे आज भी उतना ही मज़ा आ रहा है और मैं आज भी उतना ही इन्जॉय कर रहा हूँ पढ़ने पढ़ाने के अंदर, और मुझे आज भी अल्लाह ताला वो नए मोती ही दे रहा है जो शायद पहले कभी अल्लाह ताला ने नहीं दिए। आज मुझे नई चीज़ें सीखने को मिली जो शायद पहले कभी सीखने को नहीं मिली। तो मुबीन का मतलब ये होता है कि इतनी वाजे होती हैं, इसके अंदर के जो डूज एंड डोंट्स हैं, इसकी जो सोल्यूशन प्रोवाइडिंग है, इसकी जो एप्लीकेशन है, इसका जो पढ़ना है, अल्लाह ताला ने उसको वाजे रखा हुआ है, उसके अंदर आपको कोई दो राय नहीं मिलेगी। आगे अल्लाह ताला कहते हैं इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबियन लअल्लकुम ताक़िलून, यकीनन हमने इसको नाजिल किया अरबी कलाम बना के, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम क्या करो, अकल रखो, सोचो समझो। जिसके ना हु ज़मीर है, प्रोनाउन है ना, इसके बारे में मुफस्सिरीन कहते हैं कि या तो ये इस सूरत के बारे में या फिर ये कुरान के बारे में, और इन शॉर्ट सूरत के बारे में बोला जाए या फिर कुरान के बारे में बोला जाए, दोनों का मतलब सेम ही है। सूरत भी कुरान में ही है और कुरान के अंदर ये सूरत मौजूद है। तो कुरान अरबी, अल्लाह ताला ने इसको अरबी कुरान बना के अंदर, कुरान कहते हैं वो चीज़, वो कलाम जो बहुत भरपूर तरीके से, बड़ी रेपिटेशन, बड़ा फ्रीक्वेंटली पढ़ा जाए, उस चीज़ को जो है कुरान कहते हैं। फ़ौलान के वजन के ऊपर है, वैसे ही इसके अंदर मुबालगा ज़्यादा होता है, मतलब बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाली चीज़। ये एक ऐसा कलाम है जो अरबी के अंदर है और इसको बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है। अल्लाह कहते हैं ना कि हमने इसको अरबी के अंदर, कुरान अरबी जिन, इसको हमने अरबी कुरान बनाया गैरती वजन। तो ये बहुत से लोग सवाल करते हैं अल्लाह ताला ने कुरान को अरबी में क्यों नाजिल किया, उसका एक सिंपल सा जवाब तो ये है, अल्लाह ताला ने कोई ना कोई ज़ुबान तो रखनी थी ना, कोई ना कोई ज़ुबान तो चूज़ करनी थी ना, तो उस ज़माने के हिसाब से। और याद रखिएगा, ज़ुबान, सारी ज़ुबानें अल्लाह की मखलूक है और सारी ज़ुबानें अल्लाह ताला ने पैदा की हैं, लेकिन ज़ुबान का ताल्लुक अहले ज़ुबान के साथ होता है। तो इसके अंदर बड़ी हिकमत है कि अल्लाह ताला ने उन ज़ुबान वालों को क्यों चुना, क्योंकि उनको एड्रेस करना था, और एड्रेस करने के साथ साथ एक ऐसी ज़ुबान, मिसाल के तौर पर आज हम ले लें, हमारी मादी ज़ुबानें पाकिस्तान में बहुत सारी हो सकती हैं, कोई उर्दू स्पीकिंग होता है, कोई पंजाबी स्पीकिंग है, कोई सराइकी बोल रहा है, कोई सिंधी बोल रहा है, कोई बलोची बोल रहा है, इसी तरीके से मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के शहरों में अराउंड, मतलब हज़ारों के हिसाब से जो है ना लैंग्वेजेस बोली जाती हैं जो उसकी मादी ज़ुबान है। अब कोई और ज़ुबान में आपको बात कर दी जाए तो बहुत से लोगों को मैंने ऐसे भी देखा है कि उर्दू बोलने पढ़ने के अंदर बड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि उनकी अपब्रिंगिंग ऐसी होती है कि वो किसी अपनी नेटिव लैंग्वेज के अंदर होते हैं, तो उनके लिए उर्दू भी सेकेंड लैंग्वेज होती है। तो अल्लाह ताला ने उस वक्त कुरान को अरबी ज़बान के अंदर उतारा, उसका बेसिक रीज़न ये था कि उनकी जो ज़ुबान थी, उनकी जो लैंग्वेज थी, उन्हीं मुहावरों को यूज़ करते हुए, ख़ासतौर पर कुरैश की लुगत को इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला ने कुरान को नाजिल किया। अगर मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला किसी और लैंग्वेज में, पर्शियन लैंग्वेज में नाजिल कर देते, एग्जाम्पल है, या हिब्रू लैंग्वेज के अंदर नाजिल कर देते, तो वो उनके लिए इतना जो है आसान नहीं होता और उनके लिए बड़ा मुश्किल होता। तो कुरान का वहाँ पर वाइड स्प्रेड रखना बड़ा अपने अंदर जो है ना हिकमत वाला था। दूसरी बात, ये थोड़ा सा ही टेंजेंट है लेकिन मैं ले लेता हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान की जब नुज़ूल की बात होती है ना, अल्लाह ताला ने बाकी जो किताबें आई थी, तो आपने कभी वर्ड सुनोगे या कोई आयत सुनोगे, सुहफ़ इब्राहिम और मूसा, अल्लाह ताला ने सहाइफ़ को नाजिल किया, और इस तरीके अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ किताबों को नाजिल किया, तौरात हो गई, ज़बूर हो गई, इंजील हो गई, ये सारी हैं। तो
तौरात के बारे में खास तौर पे आता है कि ये जो है ना रिटन फॉर्म के अंदर मिली थी मूसा अलैहिस्सलाम को। और याद रखिएगा कि कुरान जो है ना अल्लाह ताला ने इसको ऑडियो फॉर्म में नाजिल किया है, इस पर भी बड़ी गहराई है। तौरात जो थी, जो कि यहूदियों की, उस वक्त के जो मुसलमान थे उनकी जो किताब थी, वो रिटन फॉर्म में थी। और अल्लाह ताला ने इस लैंग्वेज को, इस दफ़ा जो कुरान को अपनी किताब को नाजिल करने का जो फैसला किया, वो ऑडियो ऑडियो और सूती फॉर्म के अंदर नाजिल किया। मतलब जिब्रील अलैहिस्सलाम आते थे, वो अल्लाह के रसूल सल्लम को है ना कुरान सुनाते थे, फ़ैदा करना फतवा कुरान फुमा इन्ना अलैना बयाना, ठीक है जी, ला तुहर्रिक बिही लिसानक, वो सुनते थे और सुनने के बाद वो उसको रिपीट करते थे। इस तरह ऑडियो फॉर्म के अंदर है ना याद हो जाती थी बात। और इनफैक्ट अल्लाह के रसूल सल्लम उम्मी थे, नबी जिन उम्मी, वो उम्मी थे, उनको लिखना पढ़ना नहीं आता था। तो एक इंसान अगर किसी को लिखना पढ़ना ना आता हो लेकिन स्टिल वो बड़ा फसी और बलीग, बड़ा अदीब हो सकता है और बड़ा गहरा भी वो इंसान हो सकता है, भले उसको पढ़ना लिखना ना आता हो लेकिन उसकी सोच बड़ी हो सकती है, उसका नज़र्फ बड़ा हो सकता है। तो कुरान को अल्लाह ताला ने ऑडियो फॉर्म के अंदर नाजिल किया। उसका रीज़न ये था कि उस वक्त के जो अरब्स जो थे वो, उनकी जो मेजॉरिटी थी वो इलिटरेट, मेजॉरिटी को लिखना पढ़ना नहीं आता था और वो अपनी मेमोरी के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो रिलाय करते थे। और उनके यहाँ लिखने को उस ज़माने के अंदर बड़ा मायूस समझा जाता था। और बहुत से शायरी के अंदर भी आपको ये चीज़ मिलेगी, बहुत से उनके शोरा इस बात का मजाक उड़ा करते थे कि इल्म तो वो होता है जो सीनों के अंदर होता है, ये जो लिख दिया जाता है तो मजाक होता है, इस तरह की बातें ना वो किया करते थे। तो अब थोड़ा सा इसको कंपैरिजन ले लेते हैं कि जब हम बात करते हैं ना लिखी हुई चीज़ की, तो जो लिखी हुई चीज़ होती है वो हमेशा याद रखिएगा दुनिया के अंदर और आज भी, चाहे हम 21वीं सदी के अंदर हम जो ना एंटर हो चुके हैं और बड़ा हमारा टेक्नोलॉजिकल एरा जो ना शुरू हो चुका हुआ है, टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट की तरफ हम जा रहे हैं और जी 3G 4G देन 5G जनरेशन हमारे पास, 5th जनरेशन आ रही है, और उसके बाद दुनिया के जो जो डेफिनेशंस थी वो बड़ी चेंज हो चुकी हैं। तो आज भी जो है ना जो पढ़े लिखे लोग हैं वो बड़े कम हैं दुनिया के अंदर। इन शॉर्ट पाकिस्तान का जो लिटरेसी रेट डिफाइन करते हैं हम, वो इस वजह से कि भाई उसको उसका नाम लिखना आना चाहिए। जब भी हमारे एक टर्म एग्जिस्ट करती है अंगूठा छाप, वो तो एक अलग बात है कि हम इतनी एडवांसमेंट के बाद, इतनी एडवांसमेंट के बाद जो पढ़े लिखे थे टेक्नोलॉजी ने उनको भी फिंगरप्रिंट के बाद अंगूठा छाप बना लिया, वो एक अलग बात है हमारी, ठीक है। लेकिन जो लिटरेसी रेट है वो डिफाइन किससे होता है, वो इसी से डिफाइन होता है कि एक इंसान को नाम लिखना आना चाहिए। अब आप सोचें एक इंसान को सिर्फ नाम लिखना है और वो कुरान और इस तरह की बड़ी गहरी गहरी बातें पढ़ रहा हो, बड़ा फ़र्क है। तो इस वजह से उनके पास हमेशा से जो किताबुल्लाह को पढ़ने पढ़ाने के जो लोग थे वो हमेशा से बड़े लिमिटेड थे, क्योंकि वो आई किस तरह थी, रिटन फॉर्म में आई थी। अब जो लोग लेट सपोज उस ज़माने में 5% जो लोग थे उनको जो है पढ़ना आता था, तो किताबुल्लाह तौरात जो थी उस ज़माने की, उसका जो एक्सेस सिर्फ 5 लोगों तक था, 5% तक का था या फिर 10% तक के लोगों का था। अब फिर उनकी एक मोनोपोली कायम थी और कि जिसको वो चाहेंगे देंगे, जिसको वो चाहेंगे नहीं देंगे। कुरान को अल्लाह ताला ने जो है ना, अल्लाह ताला का जो मैसेज है ना, इट्स यूनिवर्सल मैसेज, इट्स यूनिवर्सल सॉल्यूशन प्रोवाइडिंग, रहमतुल आलमीन, सारी कायनात के लिए अल्लाह के रसूल को रहमत बना के भेजा, किसी एक कौम के लिए नहीं भेजा गया। तो इसको क्या किया ऑडियो फॉर्म में, अब जो भी सुने, चले इंसानों को छोड़ें, जिन्नात के बारे में अल्लाह ताला क्या कहते हैं, इन्ना समिअना कुरआना अजबा, वो कहते हैं कि हमने एक कुरान सुना, अजीब, बड़ी अजीब चीज़ थी। अजीब का मतलब क्या होता है, जो चीज़ पहले नहीं हमने सुनी, ये एक ऐसा कलाम था जो इससे पहले हमने नहीं सुना। यहदी इला रुश्द फ़ामन, ये रुश्द व हिदायत की तरफ हमें रहनुमाई करता है, हम इसके ऊपर ईमान ले आए। तो इंसान तो इंसान, जिन्नात भी, वो भी इसके ऊपर ईमान लेके आ गए। ये इसकी खूबसूरतियों में से बहुत बड़ी खूबसूरती थी। दूसरी बात यह, अल्लाह ताला ने इसको अरबी में बनाया, अरबी में इसको जाना नाजिल किया। तो अब एक सवाल जो है ना हमारे माइंड में उभर सकता है कि बहुत सारे जो वर्ड्स हैं कुरान के अंदर, मिसाल के तौर पर नाम ले लें बहुत सारे, मूसा, ईसा या इब्राहिम, इस तरह के बहुत सारे नाम आ सकते हैं, ये तो बहुत पुराने थे, शायद अरबी ना हो उस ज़माने में, सवाल आता है। इस तरह के बहुत सारे लफ्ज़ हैं, सिज्जील वर्ड है, मिशकात है, इस्तबरक, इस तरह के जो वर्ड्स हैं ये अरबिक वर्ड नहीं है, ये नॉन अरबिक वर्ड्स हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने कुरान को अरबी में नाजिल किया। अब अरबी के अंदर, इसी कुरान में बहुत सारे नॉन अरबिक वर्ड भी एग्जिस्ट करते हैं, तो इसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है, आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे? उसका सॉल्व करने का तरीका ये है
कि इसको हम उर्दू की तरह ले लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो होती है ना हमारी उर्दू के अंदर भी, जो कि हमारी कौमी ज़बान है, उसके अंदर वो बाहर से जो ना इम्पोर्ट होती है। अब उसको हम दो तरीक़ों से यूज़ करते हैं मिसाल के तौर पर, लेकिन ये यूज़ जो है ना इसको हम जब हम लिखने जाएंगे तो इसको इंग्लिश के अंदर ही लिखेंगे, इसको उर्दू उसलूब के अंदर नहीं डालेंगे हम। इसी तरीके से छोटा सा एक लफ्ज़ लेता हूँ, शायद आप लोगों के लिए बड़ा एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हो ये जो हम प्लेट वर्ड यूज़ करते हैं, जिसमें हम खाते हैं प्लेट, ये प्लेट जो होती है ना ये उर्दू का लफ्ज़ नहीं है बाय द वे। उर्दू में प्लेट को कहते हैं रिकाबी, फिर रिपीट कर देता हूँ, उर्दू में प्लेट को कहते हैं रिकाबी। तो प्लेट है इंग्लिश का लफ्ज़, अब ये ट्रांसफॉर्म हो गया उर्दू में और अब हम इसको उर्दू के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। तो ये इसका मतलब है कि अगर कोई नॉन अरब वर्ड भी आ गए हैं तो उसको उस उसलूब के अंदर ढाल दिया गया है कि वो उसी उसकी तरकीब के अंदर, उसके एराब के अतबार से, उसी महल और उसकी मतलब उसकी जो भी हमारी ग्रामर चलती है, रफ़ी हालत नस्बी जरी हालत जो होती हैं, फिर फ़ाइल मफ़ऊल मुबतदा खबर और हाल ज़ुलहाल, ये सब चीज़ उसके अंदर वो जो है ना पूरा वो ढल जाती है। ये इसकी जो है ना अच्छी ताबीर है कि अगर कोई नॉन अरब वर्ड आए भी हैं तो अल्लाह ताला ने उसको ऐसा उसलूब दे दिया कि वो पूरा ऐसा लगेगा तिलावत करने के अंदर, पढ़ने के अंदर आपको फील नहीं होगा कि ये नॉन अरब वर्ड्स थे। और आगे अल्लाह ताला क्या कहते हैं, लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम क्या करो, थोड़े से जो है ना ये जो थिंकिंग है ना तुम्हारी, तुम अपनी अक्ल को इस्तेमाल करो। तो जो इंसान सोचता नहीं है, जो इंसान ख्वाब नहीं देखता, ऐसे इंसान के पास हक ही नहीं है कि इसको इंसान बोला जाए, बल्कि अगर इंसान बोल भी दिया जाए, ऐसे इंसान को ज़िंदा बोलने का हक नहीं है। या फिर ये ज़ाहरी तौर पे तो ज़िंदा है इंसान जो सोचता नहीं है, जो ख्वाब नहीं देखता, ज़ाहरी तौर पे तो ज़िंदा है, लेकिन बातिनी तौर पे ये इंसान मुर्दा हो चुका है। अल्लाह ताला कहते हैं, वमन काना मैतन फअहयैनाहु, बस वो जो ज़ात जो मुर्दा थी, वो जो इंसान जो मुर्दा था, कल्बुल मैयत फाहिया ही ना हो, हम उसको ज़िंदगी देते हैं। तो ये कुरान की, अरबी कुरान की ये खसूसियात में से खसूसियत है कि ये हमें क्या करता है, ये हमें ज़िंदा दे ज़िंदा करता है, ज़िंदगी देता है हमें। और टेंजेंट लेता हूँ थोड़ा सा, ऑफ रोडिंग करता हूँ थोड़ी सी। जब हम ज़िंदगी की बात करते हैं ना, आप पूरा कुरान पढ़ के देखें, ज़िंदगी आपको कभी भी दुनिया से नहीं मिल सकती, जिसको हम लाइफ कहते हैं, जिसको हम लाइफ कहते हैं, वो चीज़ आपको कभी भी दुनिया से नहीं मिलेगी। हमेशा कुरान उसको कहता है कि अल्लाह उसको आसमान से नाजिल करता है, चाहे आप फिज़िकल लाइफ की बात करें या फिर आप रूहानी स्पिरिचुअल लाइफ की बात करें, अल्लाह कहते हैं इन्ना अनज़लना, हमने इसको नाजिल किया, कज़ालिका वहीना इलैका रूहम मिन अम्रिना, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला वही करता है आसमानों से। इनफैक्ट आप इस ज़मीन की भी बात करें ना, इसको भी जो ज़िंदगी मिली है, इस ज़मीन को ज़मीन से ज़िंदगी नहीं मिली, इस ज़मीन को आसमान से ज़िंदगी मिली है। वला इन सअलतहुम, अगर आप सवाल करेंगे काफिरों से, मन नज़्ज़ला मिनस समाई मा, कौन है जो आसमान से पानी नाजिल करता है, फाहिया बिहिल अर्ज़, और उसके बाद उस पानी के ज़रिए उस मुर्दा ज़मीन को उसकी मौत के बाद दोबारा ज़िंदा करता है। लयकुलुन्नल्लाह खलकहुन्नल अज़ीज़ुल अलीम, वो अल्लाह है जो ज़िंदा करता है। तो जब ज़मीन मुर्दा थी उसको अल्लाह ज़िंदा करता है आसमानों से, और हम जिसको रूह, चले रूह की बात कर लें, जो रूह जो हमें ज़िंदा करती है वो भी दुनिया की नहीं है, वो जन्नतों की है, वो अल्लाह की है, अल्लाह ने उसको नाजिल किया है, अल्लाह ने उसको हमारे अंदर डाला है, सिंपल। तो हम अपनी ज़िंदगियां, अकल अल्लाह कह रहे लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम थोड़ा अकल रखो ना, अगर हम अपनी ज़िंदगियों को, सुकून को, ज़िंदगी को, उस लाइफ को अगर हम चाहते हैं, कहते हैं गेट अ लाइफ, मतलब रिवाइवल को, उस अहिया को अगर हम इस ज़मीन के अंदर, इस दुनिया के अंदर ढूंढ रहे हैं, तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ दुनिया के अंदर एग्जिस्ट नहीं करता। और अकल वाली बात क्या है, अकल वाली बात आसमानों की तरफ जाएँ, और आसमानों की तरफ उड़ के नहीं जा सकते आप, उड़ के तो सूरह रहमान ताला कहते हैं ना कि इनस्ततअतुम या माशरुल जिन इनस्ततअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारि समावाति वल, ये जो आसमान ज़मीन की जो कतारें हैं ना, ये जो उसकी जो लिमिटेशन बाउंड्रीज हैं, तुम ज़रा इसको क्रॉस करके तो दिखाओ। अल्लाह कहते हैं ला तनफुज़ून इल्ला बिसुल्तान, तुम इसको अल्लाह की मदद, उस ताकत,
अल्लाह की उस हेल्प के बगैर तुम उसको क्रॉस नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह चाहे कलम हिल बसर। अल्लाह अपने हबीब को लेके गया ना मेराज पर, कैसे लेके गया? रिवायत में आता है बिस्तर गर्म था और वो गए, नमाज पढ़ाई, बैतुल मक़दस गए, उसके बाद फिर मेराज हुई, ऊपर गए, पहला आसमान, दूसरा आसमान, सारा मूसा इस्लाम, इब्राहिम इस्लाम सबसे मुलाकात हुई, फिर वापस आए, बिस्तर गर्म था। एक और रिवायत में आता है कुंडी हिल रही थी, कुंडी हिल रही थी और वो हिलती ही रह गई, मतलब उसका हिलना बंद नहीं हुआ था, ये सारा काम कर दिया अल्लाह ताला ने। अल्लाह कहते लातन फुदून अल्लाह बस, तुम अल्लाह की मदद के बगैर ये सारे काम नहीं कर सकते। तो अब हम फिजिकली तो नहीं कर सकते, लेकिन हम अल्लाह के ज़रिए तो कर सकते हैं, उसके लिए तो एक पलक झपकना है और सारे काम हो जाएंगे। तो ये कुरान है जिससे हम वो सारी चीज़ें हासिल कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह तो कहता है ना कि ये आसमान और ज़मीन हमने तुम्हारे लिए मुसख़र कर दी है। मुसख़र का मतलब क्या है? तुम्हारे ग़ुलाम, तुम्हारे ताबे बना दिए। तो पूरी कायनात हमारी ग़ुलाम और ताबे, और हम अल्लाह के ग़ुलाम और उसके ताबे। सिंपल, जब तक हम इस लूप को चलाते रहेंगे ये कायनात हमारी रहेगी और हम अल्लाह के रहेंगे। लेकिन जैसे ही हमने इसकी डायरेक्शन चेंज कर दी, हम अल्लाह की बजाय इस दुनिया के हो गए, तो वो भी हमें नहीं मिलेगी। और आज यही हमारा हाल है, हम अल्लाह के नहीं हैं शायद, इस वजह से दुनिया हमारी नहीं है। हम अल्लाह को सब कुछ देते हैं, अल्लाह हमें सब कुछ देते हैं। और बड़ी इसको गिना भी कहते हैं आसान अल्फाजों में, कि इंसान जो है ना सारी चीज़ों से बेपरवाह हो जाए। और अल्लाह के रसूल सल्लम की जो एक बड़ी प्यारी दुआ थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल-हुदा वत्तुका वल-अफाफा वल-गिना, या अल्लाह मैं आपसे हिदायत मांगता हूँ, या अल्लाह मैं आपसे तकवा मांगता हूँ, या डर मांगता हूँ, वल-अफाफा, या अल्लाह पाक दामनी मांगता हूँ, वल-गिना, या अल्लाह मैं आपसे गिना मांगता हूँ, बेपरवाही मांगता हूँ, मुझे इस दुनिया की, इसकी मादा परस्ती की, इसकी मटीरियलिस्टिक जो एलिमेंट्स हैं उसकी, इसके लोगों की, अल्लाह मुझे कोई परवाह नहीं, मैं तेरा हूँ और मैं सिर्फ तेरा हूँ, मुझे सिर्फ तेरी, मुझे सिर्फ तेरी ज़रूरत है, दैट्स इट। आप देखें ये फार्मूला है दुनिया का, बड़ा मुश्किल फार्मूला है। और जिसको डायरेक्शन चेंज करके मिल जाती है ना दुनिया, उसको सुकून नहीं मिलता, याद रखें दुनिया तो मिल जाती है उसको। तो हमारा फार्मूला क्या होना चाहिए? दुनिया भी चाहिए, ठीक है, लेकिन वो गिना से मिलेगी, अल्लाह के बगैर नहीं चाहिए। जो चीज़ अल्लाह के साथ होती है ना उसमें सुकून होता है, और जो अल्लाह के बगैर होती है उसमें बेचैनी होती है, उसमें बेसुकूनी होती है, उसमें गम होता है, उसमें माजी की बड़ी खून ख्वार और छलनी कर देने वाली यादें होती हैं इंसान की। और जो अल्लाह होता है, ओह ला खौफ़ अलैहिम वला हुम यहज़नून, अल्लाह कहता है मेरे जो दोस्त होते हैं, मेरे जो बंदे होते हैं, मेरे जो वली होते हैं, उनको ना कोई खौफ होता है, ना कोई उनको गम होता है। मुस्तकबिल में क्या होना है उनको कोई खौफ नहीं है, माजी में क्या होगा उनको चीज़ें कोई गम नहीं है। तो इन दो आयात के साथ आज का सेशन हम ख़त्म करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे इस कुरान को, कुरान का महीना है, इसको पढ़ने को, उसको पढ़ाने को और इसके अमल करने को कबूल फरमा ले। इससे बड़ी कोई चीज़ नहीं है दुनिया में, और तौहीद से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, अल्लाह की इखलास से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, अल्लाह के रसूल सल्लम की सुन्नत से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। तो यही वो दो चार छः चीज़ें हैं जिसके गिर्द हमारी ज़िंदगी घूमती है। तो इंशाल्लाह कल तक के सेशन के लिए इजाज़त है, ज़िंदगी रही, ईमान रहा, तौफीक रही अल्लाह ताला की, तो ज़रूर इंशाल्लाह जो थर्ड इसकी आयत है सूरह यूसुफ की, उससे हम कंटिन्यू करेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन छोड़ दें अभी, कि कुरान में इसकी एक स्पिरिचुअलिटी होती है, इसकी रूहानियत होती है, इसका एक असर होता है। बहुत ज़्यादा सवाल जवाब कर लेंगे रमज़ान के बाद कर लेंगे, सेशंस पिछले भी हुए हैं, पिछले अराउंड 25 दिनों से सेशंस चलते रहे हैं, इसमें 10 दिन आई थिंक मैंने किया है और 10-15 दिन जो है वो उस्ताद अदील आरफी ने किया है, तो वो सवाल होते रहेंगे इंशाल्लाह। ठीक है जी, सवाल हम कहीं नहीं जा रहे और आप कहीं नहीं जा रहे, और अगर मर गए तो अल्लाह से सवाल पूछ लेना जी, कोई मसले की बात नहीं है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।